राधे राधे दोस्तों, किंगडम टीजर का ओरिजिनल साउंड ट्रैक आउट हो चुका है। क्या है ये देख के पता चलेगा, बट दिस हैपेंस जब आपका जो म्यूजिक डायरेक्टर है उसकी स्टार पावर आपके स्टार के बराबर या उससे ज्यादा होती है। तो म्यूजिक अनिरुद्ध क्या है, अनिरुद्ध के म्यूजिक के लिए लोग मूवी देखते हैं। मूवी देख के अनिरुद्ध का म्यूजिक पसंद नहीं होता है, इतनी ज्यादा फैन फॉलोइंग है आज के टाइम में उनकी। तो उनके म्यूजिक को डेडिकेशन में ओरिजिनल साउंड ट्रैक किंगडम टीजर कुछ आउट किया गया। तो चलो चल के देखिए कैसा है। देखने से पहले जल्दी जल्दी चैनल को कर लो सब्सक्राइब, क्योंकि ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस मैं आपके लिए बनाता रहता हूँ। और आज बहुत सारी वीडियोस लाइन अप है, जल्दी करो। हाँ, कैसे एक एक करके इंस्ट्रूमेंट्स ऐड हुए, फिर एकदम से वोकल्स आए, और कैसे पूरा एक मतलब होता है ना, एक अर्जेंसी क्रिएट की जा रही है। एक बड़ा खतरनाक म्यूजिक है भाई, ऐसे लग रहा है कि अब क्या अब क्या अब क्या। नाइस। वेरी नाइस। भाई ये बनता है, ये इस म्यूजिक के लिए ऐसा डेडिकेशन बनता है भाई। ये म्यूजिक इट इज नेक्स्ट लेवल। ऐसा म्यूजिक है जो केवल म्यूजिक ही अपने दम पे मूवी को आगे लेके जा सकता है। जल्दी बता दो कमेंट सेक्शन में कैसा लगा आपको अनिरुद्ध का बीजीएम। और रिएक्शन अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना।